ये लड़का फोन ठीक करवाने आता है और दुकान वाला जब फोन खोलता है तो इसमें जो वॉलपेपर लगा हुआ था और उसमें जो लड़की थी वो इस दुकान वाले की पत्नी होती है। तो ये दुकान वाला इससे बोलता है कि तुम इसे कैसे जानते हो, ये तो मेरी पत्नी है। तो ये लड़का बोलता है कि ये मेरी गर्लफ्रेंड है और इस आदमी को बोलता है कि मैं कैसे मान लूं कि ये तुम्हारी पत्नी है। तो ये अपनी पत्नी को फोन करता है और दुकान आने की बोलता है। थोड़ी देर बाद इसकी पत्नी आ जाती है और जब ये इन दोनों को साथ देखती है तो ये बहुत डर जाती है। तो इसका पति इसे बोलता है कि तुम हम दोनों को धोखा क्यों दे रही थी, और इसका बॉयफ्रेंड भी इसे बोलता है कि जब तुम्हारी शादी हो रखी थी तो तुम रिलेशनशिप में क्यों आई। तो ये दोनों से माफी मांगती है पर इसका पति इसे डिवोर्स दे देता है और इसका बॉयफ्रेंड इसे छोड़ देता है। तो क्या इस लड़की के साथ इन्होंने सही किया? कमेंट में जरूर बता देना।